हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल टेक्निकल बालाजी पे। आज एक और नई अनबॉक्सिंग हम लेके आए हैं आपके सामने। तो देखते हैं कैसा है फ़ोन, क्या है इसके फीचर और क्या है इसके बॉक्स कंटेंट। तो सबसे पहले शुरू करते हैं बॉक्स से लेके। देखो 4 GB 128 GB वेरिएंट के साथ आया है ओप्पो A9। इस साइड ओप्पो की लोगो है, पीछे की साइड देखे तो ये रैम रोम लिखा है और मार्बल ग्रीन कलर है। 4 GB 28 GB 128 GB 4020 mAh का लार्ज बैटरी है और 16 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल का पीछे का कैमरा है। सेल्फी की बात करें तो 16 प्लस सिर्फ 16 की सेल्फी है। देखते हैं इसको हम ओपन करके। इसको इसका हम वेपर हटाते हैं और देखते हैं। देखो सबसे पहले हमें मिलता है केस और इसमें सिम एडेप्टर टूल्स। देखो ये सिलिकॉन केस है, बढ़िया केस है। इसको हम रखते हैं साइड में। इसके बाद हमें मिलता है ओप्पो का ब्रांड न्यू A9। देखो इसको हम इससे बाहर निकालते हैं। देखो ये मार्बल ग्रीन कलर में काफ़ी दिखने में बढ़िया है। इसको हम साइड में रखते हैं। पहले सबसे पहले हम बॉक्स में देख लेते हैं और क्या क्या है। देखो हमें मिलता है चार्जर 5 वोल्ट 2 एम्पीयर का आउटपुट है इसका, ये काफ़ी बढ़िया है। और इसके बाद हमें मिलता है डेटा केबल। इसके बाद हमें मिलता है प्यारा सा ऑडियो जैक। तो ये वेरिएंट में ओप्पो ने ऑडियो दिया है, ईयरफोन। ये भी बात बढ़िया है, आजकल सभी मॉडल में ये नहीं आता है। सीधा हम जाते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करते, सीधा जाते हैं फ़ोन पे। देखो ये काफ़ी दिखने में बढ़िया है, मार्बल ग्रीन कलर। इसको हम करते हैं ओपन और देखते हैं और इसमें क्या क्या है। देखो ये राइट साइड की बात करें तो ऑन ऑफ स्विच है और कुछ भी नहीं है। ऊपर की साइड की बात करें तो प्राइमरी माइक है और लेफ्ट साइड की बात करें तो सिम एडेप्टर टूल्स है, सिम एडेप्टर जो है, और वॉल्यूम रॉकर है। देखो इसको हम निकाल के देखते हैं। आप 2 सिम यूज कर सकते हो या फिर 2 सिम और मेमोरी एक साथ। देखो ये हाइब्रिड है, एक सिम या एक मेमोरी लगा सकते हो आप, या फिर 2 सिम लगाना तो आप मेमोरी नहीं लगा सकते, जो कि 128 GB है। पीछे की साइड की बात करें तो ऑडियो जैक और चार्जिंग पोर्ट है और स्पीकर ग्रिल है और प्राइमरी माइक दिया है। इसको करते हैं हम ओपन। देखो ये सेटअप कर लेते हैं और फिर इसमें देखते हैं और क्या है। देखो ये ओपन हो गया है। इसकी प्राइस की बात करें तो इंडिया में इसकी प्राइस है 15,490 रुपये, जो कि इस वेरिएंट में काफ़ी अच्छी प्राइस दी है। देखो ओप्पो A9 कलर OS V6.0 है, एंड्रॉइड वर्जन 9 Pie पे काम करता है, ऑक्टा का प्रोसेसर है, 4 GB रैम है और 128 GB में से 105 GB आपको अवेलेबल है, जो कि बाकी फ़ोन की सिस्टम उसको यूज़ करता है। तो दूसरा इसमें और कुछ भी नहीं है। तो यह था ओप्पो का A9। कोई ज़्यादा चेंजेस तो नहीं है, लेकिन कम प्राइस में बढ़िया मॉडल दिया है। बैटरी की बात करें तो 4020 mAh का बैटरी है, जो काफ़ी लार्ज बैटरी है, और 2 कैमरे दिए है, फिंगरप्रिंट है। तो यह था ओप्पो का A9। अगर आप 15,000 के आसपास के बजट में लेना चाहते हो तो एक बार ज़रूर देखेगा। लुक वाइज काफ़ी इस बार ओप्पो ने बढ़िया बनाया है। तो इसका हम कंपेयर लेके दूसरे वीडियो जल्द लेके आएंगे। तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद।